আপনারা দেখছেন চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভি সর্বদা সবার পাশে সবার মাঝে মালদা ডিভিশনের লাইন ও স্টেশন সহ যাবতীয় পরিকাঠামো যথেষ্ট ভালোই আছে তাই আগামী তিন মাসের মধ্যে পেতে চলেছে মালদায় সাপ্তাহিক রাজধানী এক্সপ্রেস আজ মালদায় এসে একথা জানালেন রেলের জেনারেল ম্যানেজার অরুণ অরোরা এদিন তার সঙ্গে মালদা ডিভিশনাল ম্যানেজার যতীন কুমার সিনিয়র ডি সি এম পবন কুমার ও বিভিন্ন স্টেশন পরিদর্শনও করেন এবং পরিদর্শনের মাধ্যমে জনতার মধ্যে উৎসাহ উদ্দীপনা ছিল চোখে পড়ার মতন মালদায় অবশেষে দাঁড়ালো রাজধানী এক্সপ্রেস আনন্দে মালদাবাসী চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভির প্রতিনিধি মাধব কুমারের বিশেষ প্রতিবাদ चीणा। चीणा। area, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे जिनको एक जी एम को जी एम के साथ प्रिंसिपल हेड्स ऑफ द डिपार्टमेंट के साथ डी आर एम के साथ और ब्रांच ऑफिसर्स के साथ देखना होता है वो सब जगह गए साथ में हम अपने ट्रैक की राइड देखी ब्रिजेस की हेल्थ देखी स्टेशन के ऊपर पैसेंजर एमिनिटीज़ देखी जो डेवलपमेंटल वर्क्स चल रहे हैं उनका क्या स्टेटस है जो इस बांदा डिवीज़न ने अच्छे काम किए हैं उनको देखा जैसे कई जगह पे बहुत सुंदर पार्क बनाए हैं आर पी एफ की बैरक को रिनोवेट किया है डिफरेंट स्टेशन के ऊपर प्लान किया है कि किसी जगह पे डब्लिंग का जैसे अब आपको पता होगा कि काम चल रहा है यहाँ पे, और वो डबल लाइन जो बीच में सिंगल लाइन के पैसेजर जिसकी वजह से हम लोग ज़्यादा ट्रेन नहीं चला पाते या स्पीड हमारी जो है गिर जाती हैं वो सब भी देख लिया सो इट इज लाइक दिस कि एक इस एनुअल इंस्पेक्शन में हम ये समझते हैं कि जितना सेक्शन ये पूरी टीम उसको जाएगी वो सेक्शन के लिए डिवीज़न कम से कम भी दो तीन चार महीने मेहनत करके उसको इतना अपग्रेड करता है कि वो शोकेस करता है तो मैं बड़ा खुश हूँ कि मालदा डिवीज़न ने बहुत अच्छा कार्य किया है और ये पूरा सेक्शन जो है वो चमका हुआ था प्लेटफॉर्म्स बड़े अच्छे थे आपके एफ बड़े सुंदर दिखाई दे रहे थे स्टेशन नीट एंड क्लीन थे प्लेटफॉर्म सर्विसज बहुत अच्छी थी और वो क्योंकि अभी अभी डबलिंग हुई है नए स्टेशन भी बने हैं नए काम हो रहे हैं उसकी वजह से भी एक इम्प्रूवमेंट थी और दिख रहा था कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है सो विश ऑल सक्सेस टू मालदा डिवीजन एंड आगे आने वाले समय में और ज़्यादा हम अपने कस्टमर्स को चाहे वो फ्रेट साइड से हो चाहे पैसेंजर साइड से हो उनको और ज़्यादा सुविधाएं देंगे स्टेशन को और इम्प्रूव करेंगे आवर स्टेशन विल शाइन आपको बहुत खुशी होगी कि सारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स के प्रयास से हमारी टीम के प्रयास से अब मालदा को वीकली वन वन डे अगर तल्ला वाली राजधानी मालदा से जाया करेगी और अगले तीन एक महीने और लगेंगे उसके बाद वो इंट्रोड्यूस हो जाएगी बिकॉज डिसीजन ले लिया गया है परंतु जो टिकट ऑलरेडी बुक हो चुकी हैं तो वो सारे पैसेंजर्स की टिकट जो है वो उनको ना कोई इनकन्वीनियंस हो अब आगे की बुकिंग बंद कर दी गई है उस तीन महीने के बाद से और अब देखेंगे आप कि तीन चार महीने में गाड़ी चले अगर सर लेते हैं उसका देखिए ऐसा है कि नई ट्रेन चलाना जो है वो देते थे पहले भी जो बेडरूम प्रोवाइड करते थे वो टिकट के अंदर ही इंक्लूडेड था पैसा पर आपको मैं बता दूं कि वो टिकट में जो इंक्लूडेड पैसा था वो रेलवे का तबका फिक्स था आज से दस पंद्रह बीस साल पहले क्योंकि रेल टिकट के फेयर नहीं बढ़े तो वो पैसा जो रेलवे ले रही थी पंद्रह या बीस रुपए जो इसमें चार्ज कर दी थी वो भी नहीं बढ़ा पर लिनन वॉशिंग के रेट जो थे वो पहुंच गए पचास रुपए पे तो रेलवे वॉज लूजिंग एक तो पहला तो ये समझिए आप दूसरा कोविड के अंदर ये डर था कि उससे कहीं कोविड स्प्रेड ना कर जाए विच इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग तो एक प्रूडेंट स्टेप लिया गया उसको बंद करने का अब जब कोविड कंट्रोल में आ रहा है तो अब कोशिश जारी है कि भाई उसको हम दोबारा से अपना मैकेनाइज लॉन्ड्री को चलाएं और लिनन डिस्ट्रीब्यूशन को शुरू करें और वो भी सैनिटाइज लेनन के पैकेट्स दें पैसेंजर को जिसमें से ब्लैंकेट को हटा दें फेस टॉवल को हटा दें सिर्फ चादर हो और तकिया हो जिस दिन भी वो डिसीजन हो जाएगा तो पैसेंजर्स की कंप्लेंट दूर हो जाएगी और वो ऑप्शन होगी पैसेंजर को कि वो पेट्रोल अपना लाना चाहता है ख़रीदना चाहता है আজ এ পর্যন্ত সঙ্গে রাখুন চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভি দেখতে থাকুন সব জেলার সব খবর সবার আগে চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভির পর্দায় নমস্কার